चलिए कंटिन्यू फर्दर। हम कौन सा टॉपिक कर रहे थे? यस, वी वर डूइंग मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू सोलेनोइड कैरिंग करंट। सो आई हैड ड्रॉन द पैटर्न एंड आई वाज टेलिंग यू दैट देयर आर टू फैक्टर्स ऑन व्हिच द स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू सोलेनोइड डिपेंड्स। कौन बताएगा मुझे व्हाट आर दोस टू फैक्टर्स ऑन व्हिच द स्ट्रेंथ ऑफ सोलेनोइड डिपेंड्स? यस, प्लीज रिपीट, व्हाट आर टू फैक्टर्स on which the strength of solenoid depends? Yes, Amritpal. Number of turns and amount of current. Yes, number of turns and amount of current, and it is directly proportional to both the factors. And please note down the formula. Note down the formula that gives both the factors. You know, the simple for magnetic field or magnetic field intensity is given by B. So note down the formula mu naught n I, where what is mu? A unit is like long, so this becomes mu. It's a Greek symbol. Okay. So this is naught. Mu naught we pronounce it. हम इसको ऐसे pronounce करते हैं mu naught. So mu naught, that is called magnetic permeability of the medium. Is called magnetic permeability of the medium. For example, if a substance is a good magnetic substance, that its permeability will be high. For example, iron. Iron is magnetic substance, its permeability बहुत high होती है 1000. For example, air की permeability बहुत ही कम है 1. Air की permeability बहुत ही कम है. In comparison to that, you can compare the permeability of iron, that is 1000, much more greater than that. So permeability means the ability of a substance to allow magnetic lines to pass through. कितनी lines को अपने आप में से pass करने देता है उसको हम कहते हैं permeability. ठीक है, और इसका आप value note कर लो, 4 pi into 10 raised to power -7 and the unit is tesla meter per kilo. टेस्ला किसका यूनिट है बताओ मुझे? यस स्टूडेंट्स, व्हाट इज द यूनिट ऑफ टेस्ला? हु विल टेल मी? टेस्ला इज द यूनिट ऑफ व्हिच फिजिकल क्वांटिटी? यस तान्या, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी. यस, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी इज बी का यूनिट. स्टैंडर्ड यूनिट टेस्ला बताया था आपको. सीजीएस यूनिट वॉज गॉस. 1 टेस्ला इज 10 raised to power 4 गॉस. तो वही हम यूज कर रहे हैं. You can put the units in this formula also and calculate the unit of mu naught. यहाँ से भी आप unit calculate कर सकते हो. And what is n here? N here is number of turns on in the solenoid per unit length. This is not only number of turns per unit number of turns. This is number of turns per unit length. Okay? तो यहाँ से आप unit निकाल सकते हो mu naught का. इसको tesla put कर दो. इसका यूनिट पुट कर दो. पर यूनिट लेंथ मतलब पर मीटर एंड करंट का एम्पियर. तो यू विल गेट टेस्ला मीटर पर एम्पियर. सो यू विल गेट दिस यूनिट फ्रॉम दिस फॉर्मूला इटसेल्फ. सो दिस इज कंप्लीट वैल्यू ऑफ परमेबिलिटी एंड फ्रॉम हियर यू कैन गेट टू नो दैट मैग्नेटिक फील्ड इज डिपेंडेंट अपॉन टू फैक्टर्स. इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ टर्न्स. इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू अमाउंट ऑफ करंट फ्लोइंग. It is directly proportional to the number of turns and directly proportional to the amount of current flowing. So that's why there are two factors on which the strength of magnetic field depends. Okay, strength of magnetic field depends on, therefore, two factors, number of turns and amount of current, and from the formula also it is clear. Any doubt in this? Yes, students, is the formula clear? So this is giving us magnetic field due to a solenoid carrying current. Okay, due to solenoid carrying current. Yes, Divyansh. Why did you raise hand, Divyansh? Okay. So next pattern after solenoid, next pattern we are going to draw. Due to straight wire carrying current. Okay, now let us draw magnetic field pattern due to straight wire
carrying current. So we have a wire carrying current in this direction, suppose. We have a wire carrying current in this direction, suppose. Okay. So we have a conductor, we have a wire carrying current in the upward direction, for example, here. So like I have this wire, suppose, this conductor I am having. So what I will do, I will point my thumb in the direction of current, right, and curl the fingers in this direction. I will curl the fingers in this direction. If the current is flowing in the downward direction, I will keep the thumb like this in the downward direction. And now I'll curl the fingers this way. Now the curling of the fingers will be in clockwise direction. See, jab upward tha, to ye curling of fingers kis direction mein thi? Anti-clockwise. Aur jab main isko downwards kar rahi hun, to curling kis direction mein hai? Clockwise direction mein. So, hum ek small activity we can also perform. We can take a cardboard, theek hai? Uske upar iron powder sprinkle kar sakte hain. And if you take out a straight wire out of it and connect it to a cell and a key, when we switch it on and gently tap the cardboard, iron powder will assemble itself into circular lines. So concentric circles ki shape mein hongi magnetic lines. So when straight wire is carrying current, it will obviously have magnetic effect around it. But what will be the shape of magnetic lines in this case? It will be circular. So magnetic lines will be circular. Right? Magnetic lines will be circular. And the direction in this case will be anti-clockwise, as I showed you. And the rule that I have used for this purpose, this is called Maxwell's right hand thumb rule. ठीक है, तो पहले आप पैटर्न बनाइए. ये अगर करंट अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है तो ऐसे बनेगा. इफ द करंट इज फ्लोइंग इन डाउनवर्ड डायरेक्शन, अगेन वी विल हैव कंसेंट्रिक सर्कल्स, बट नाउ द करंट वुड बी फ्लोइंग इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन. ठीक है, एंड द रूल इज कॉल्ड मैक्सवेल्स राइट हैंड थंब रूल. This rule is called Maxwell's right hand thumb rule. So write the statement of this rule. You have to draw the pattern, and which rule you have used to draw this pattern, write down the statement. You have written, you have used Maxwell's right hand thumb rule. So likhiye iski definition, iski statement. Imagine the conductor in your right hand. Imagine the conductor in your right hand in such a way. Imagine the conductor in your right hand in such a way that it points in the direction of current. ऐसे ही किया ना हमने, थंब को मैंने करंट की डायरेक्शन में रखा है. इमेजिन द कंडक्टर इन योर राइट हैंड इन सच अ वे दैट थंब पॉइंट्स इन द डायरेक्शन ऑफ करंट. थंब पॉइंट्स इन द डायरेक्शन ऑफ करंट. Then the sense of curling of the fingers. Then the sense of curling of the fingers will give the direction of magnetic field lines. Then the sense of curling of the fingers will give the direction of magnetic field lines. Then the sense of curling of fingers will give the direction of magnetic field lines. This is the statement of Maxwell's right hand thumb rule, and I hope in both the cases it is clear to you. When the current is flowing in downward direction, I put my thumb like this, and when I curl my fingers, they are curling in clockwise direction. When the current is flowing in the upward direction, my thumb is like this, and I'll curl the fingers now in the anti-clockwise direction. You can try yourself. So accordingly, I have drawn these two diagrams. Is that clear? Any doubt? And again, we will write the formula also. So magnetic field will be given by the formula
mu naught I over 2 pi r. Again, it is directly proportional to current, but inversely proportional to distance of the point at which we are measuring the magnetic field. For example, हम इस point पे देख रहे हैं कि इसका कितना field है. तो obviously जितना दूर होगा वो point, जितना distance ज्यादा होगा उतना ही weak field होगा उस point पे. जितना वो point closer होगा r उतना ही कम होगा और magnetic field उतना ही ज्यादा होगा. वो तो obvious ही है कि एक magnet के पास अगर आप iron लेके जा रहे हो, अगर आप उसके क्लोज लेके जाते हो तो ज्यादा इफेक्ट होता है, अगर दूर रखते हो तो कम इफेक्ट होगा. ठीक है. सो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी और स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू स्ट्रेट वायर कैरिंग करंट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू अमाउंट ऑफ करंट बट इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस ऑफ पॉइंट. ठीक है. सो पैटर्न इज क्लियर, फॉर्मूला इज क्लियर, रूल इज क्लियर टू यू. एनी डाउट्स आर देयर यू कैन आस्क. If there are any doubts, students, you can ask. No doubts? Yes, just lean. Yes? मैम जो मैक्सवेल्स राइट हैंड थंब की जो डेफिनेशन वो रिपीट कर दो, वो बीच में से थोड़ी स्टेटमेंट. ओके ओके. तान्या मैम एक बार ये फॉर्मूला दोबारा समझा दो, यहाँ पे 2 पाई आर कैसे आया? वो तो फॉर्मूला लर्न करना पड़ेगा आपको. ठीक है. सोलेनोइड का था b is equal to mu naught n I. Here the formula is mu naught I over 2 pi r. You have to learn. We are not to prove this formula. Proof syllabus में नहीं. ठीक है. तो इसलिए आपको फॉर्मूला लर्न करना. ओके. आई रिपीट द स्टेटमेंट ऑफ मैक्सवेल्स राइट हैंड थंब रूल. इमेजिन कंडक्टर इन योर राइट हैंड इन सच अ वे दैट द थंब पॉइंट्स इन द डायरेक्शन ऑफ करंट. इमेजिन द कंडक्टर इन योर राइट हैंड इन सच अ वे दैट द थंब पॉइंट्स इन द डायरेक्शन ऑफ करंट. देन द सेंस ऑफ कर्लिंग ऑफ द फिंगर्स. Then the sense of curling of the fingers will give the direction of magnetic field lines. Then the sense of curling of the fingers will give the direction of magnetic field lines. Next is circular wire carrying current. Now next case is a circular wire carrying current. Circular wire carrying current. It is also called current loop. Circular wire carrying current is also called current loop. So take a cardboard again and take out a circular coil perpendicular out of it. इसमें से मीन्स जैसे ये आपका कार्डबोर्ड है तो सर्कुलर वायर इसके परपेंडिकुलर ऐसे निकाल दीजिए, हाफ ऊपर हो हाफ नीचे हो. ठीक है. सर्कुलर वायर शुड बी परपेंडिकुलर. अगेन व्हेन यू पास द करंट थ्रू द सर्कुलर वायर, अगेन व्हेन यू विल पास करंट थ्रू दिस सर्कुलर वायर, when you will pass current through this circular wire, then you have kept some iron powder on the board. So after passing current, if you gently tap on the board, you will again see there will be some pattern formed. So what kind of magnetic lines, what is the shape of magnetic lines in that case, we are going to draw now. So aap dekhoge, suppose कर लो कि these two parts of the circular wire are straight wires. अगर इसको हम straight मान के Maxwell's right hand thumb rule लगाएं इस side पे, तो देखिए क्या आएगी direction of magnetic field lines. Thumb को आप current की direction में कर लो and curl your fingers. तो ये anti-clockwise direction में आएंगी. So anti-clockwise direction में आएंगी.
हमें फाइंड करना है मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर ऑफ सर्कुलर लूप. सो वी विल लीव दिस पार्ट ऑफ दोस सर्कुलर मैग्नेटिक लाइंस. हम उसके अंदर वाला पार्ट ड्रॉ कर देते हैं, बाकी छोड़ देते हैं. ठीक है. सो यू विल सी दैट द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इज एंटी क्लॉकवाइज इन दिस केस. सो आई हैव अप्लाइड मैक्सवेल्स राइट हैंड थंब रूल टू वन पार्ट ऑफ सर्कुलर वायर. यस जसलीन, दिव्यांश. मम्मी इसमें भी सर्कुलर लूप्स बनेंगे. व्हाट? कंसेंट्रिक सर्कल्स बनेंगे इसमें भी. क्या आपको स्ट्रेट वायर समझ आ गई है? यस मैम. तो वही किया है हमने. मैंने आपको बोला है कि ये वाला पार्ट है ना, इसको स्ट्रेट मान लो. ये जो ग्रीन वाला पार्ट दिख रहा है ना आपको, इसको स्ट्रेट मान लो. तो अब यहाँ पे मैक्सवेल्स राइट हैंड थंब रूल लगाइए. तो आपकी ये जो कंसेंट्रिक सर्कल्स है किस डायरेक्शन में होंगी? एंटी क्लॉकवाइज में ना. तो बस अभी वही अप्लाई किया. ओके. अब इधर वाला पार्ट जो है इसको भी स्ट्रेट मान के यहाँ पे भी मैक्सवेल्स राइट हैंड थंब रूल अप्लाई करिए. अब आपका थंब किधर होगा? डाउनवर्ड डायरेक्शन में. एंड व्हाट विल बी द सेंस ऑफ कर्लिंग ऑफ द फिंगर्स नाउ? इट विल बी इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन नाउ. अब सेंस ऑफ कर्लिंग ऑफ फिंगर्स किस डायरेक्शन में है? क्लॉकवाइज डायरेक्शन में. सो अगेन दैट विल बी कंसेंट्रिक सर्कल एंड नाउ द डायरेक्शन विल बी क्लॉकवाइज लाइक दिस. तो ये पैटर्न हो गया. बिल्कुल इसी पैटर्न का आयरन पाउडर अरेंज हो जाएगा. इफ यू ट्राई दिस एक्टिविटी एट होम यू कैन डू दिस. आप घर पे भी इसको ट्राई कर सकते हो. आप देखोगे आयरन पाउडर अपने आप ऐसी शेप में अरेंज हो जाएगा. सो इफ वी नाउ लुक इन द इनसाइड ऑफ दिस सर्कुलर लूप, तो आप देखो कि सभी मैग्नेटिक फील्ड सेम डायरेक्शन में है और जैसे जैसे हम सेंटर की तरफ जा रहे हैं लाइन सीधी होती जा रही है. तो सेंटर पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा दैट विल बी अ स्ट्रेट लाइन एंड दिस मैग्नेटिक फील्ड विल बी द सम ऑफ ऑल दीज फील्ड्स बिकॉज यू हैव सीन दैट बोथ द पार्ट्स ऑफ सर्कुलर वायर आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग नाउ. अगर आपकी एक सिंगल स्ट्रेट वायर थी तो उसमें बस इतना ही मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा था. बट इफ यू बेंड द सेम स्ट्रेट वायर इन टू अ सर्कल, अगर आप इसको सर्कल में बेंड कर दोगे इसके दोनों पार्ट्स कॉन्ट्रीब्यूट करेंगे एंड दे ऑल आर एडिंग अप. सो दैट्स वाई द नेट मैग्नेटिक फील्ड एट इट सेंटर विल बी वेरी लार्ज. तो एक क्वेश्चन ये भी है कि इफ यू आर गिवन अ स्ट्रेट वायर हाउ कैन यू इंक्रीज द स्ट्रेंथ ऑफ इट्स मैग्नेटिक फील्ड. तो एक वे उसको करने का ये भी है बाई बेंडिंग द वायर इन टू अ सर्कल. आप उस वायर को एक सर्कल में बेंड कर दीजिए उसका मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज हो जाएगा. जैसे कि आप देख रहे हो बोथ द पार्ट्स विल बी कंट्रीब्यूटिंग नाउ एंड सिंस दे आर एडिंग अप तो टोटल मैग्नेटिक फील्ड सेंटर में उन सबका सम होगा, काफी ज्यादा होगा. इज दिस पॉइंट क्लियर टू यू? सो ड्रॉ दिस पैटर्न. आपको इसको एक्सप्लेन नहीं करना है द वे आई हैव एक्सप्लेन्ड, आपको नहीं करना है. बट पैटर्न कैसे बना आई हैव जस्ट एक्सप्लेन्ड दैट. और इसका फील्ड पहले केस स्ट्रेट वायर से ज्यादा है. नाउ वी आर गोइंग टू राइट द फॉर्मूला. हर केस में फॉर्मूला लिख रहे थे, बस यहाँ पे पाई नहीं आएगा, बाकी फॉर्मूला सारा सेम है. इट विल बी म्यू नॉट आई ओवर टू आर. तो वहां से भी पता चल गया ना कि इसका इसकी स्ट्रेंथ ज्यादा है. अगर आप पाई से डिवाइड करोगे, किसी ज्यादा चीज से डिवाइड कर दोगे तो वो चीज कम होगी. इसके डिनोमिनेटर में कम है तो ये ग्रेटर होगा. तो इसके फॉर्मूला से भी हमें यही पता चल रहा है कि इफ वी आर हैविंग अ सर्कुलर वायर एंड अ स्ट्रेट वायर तो दोनों में से किसका मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ ज्यादा होगी? सर्कुलर वायर की. स्ट्रेट वायर विल हैव स्मॉलर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ. आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर. एंड यूजुअली क्या होता है कि ये जो सर्कुलर वायर होती है उसका एक टर्न नहीं होता, सर्कुलर कॉइल जो होता है उसके कई सारे टर्न्स होते हैं. सो वी कैन मल्टीप्लाई विद नंबर ऑफ टर्न्स ऑल्सो. This formula I have written for one turn. अगर कुछ turns भी होते तो mu not n i बन जाता है, या number of turns से multiply कर दो इसको. So multiply, ये मैंने multiply का sign डाला है यहाँ. So b is equal to n multiplied by mu not i in over 2 r.
So this is the formula for magnetic field intensity due to circular wire carrying current. I hope that is clear to you. So we had three cases. एक सोलिनॉइड कैरिंग करंट, स्ट्रेट वायर कैरिंग करंट, सर्कुलर वायर कैरिंग करंट. इन तीनों के पैटर्न्स, तीनों के एक्सप्रेशंस ये आपको आने चाहिए अच्छी तरह से. सो हैव अ लुक एट ऑल द मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न्स एंड सी इफ एनी डाउट इज देयर. यस हरिया देख लीजिए एक बार, कोई डाउट है तो पूछ लो. यस स्टूडेंट्स कम ऑन. Yes, Tanya. मैम एक बार वो वाला पॉइंट रिपीट कर दो कि इसकी स्ट्रेंथ ज्यादा क्यों होती है. ज्यादा क्यों है ये देखो, इसका फॉर्मूला है म्यू नॉट आई ओवर टू आर, और स्ट्रेट वायर का था म्यू नॉट आई ओवर टू पाई आर. कौन सा ज्यादा हुआ जिसमें टू आर वाइड कम किया गया है? ये वाला ज्यादा है. तो मैथमेटिकली तो ये प्रूव हो गया. अब हम वैसे प्रूव करें इन वर्ड्स. ये स्ट्रेट वायर थी, ये उसका मैग्नेटिक फील्ड था, उसी वायर को हमने सर्कल में बेंड कर दिया. अब ये वाले पार्ट पे भी हम रूल लगाएंगे, इधर भी रूल लगाएंगे, दोनों पार्ट्स कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और सभी के मैग्नेटिक फील्ड सेम डायरेक्शन में, इसका मतलब वो ऐड हो रहे हैं, ऐड होके उनका फील्ड बढ़ रहा है, इंक्रीज हो रहा है. ठीक है, तो दैट्स वाई सर्कुलर वायर का फील्ड स्ट्रेट वायर से कहीं ज्यादा हो रहा है. इज दैट ओके? Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Okay. Bisam, haan ji. Yes? Ma'am, why cardboard is taken? Why cardboard is? Taken. Taken. Phir hum iron powder kahan rakhenge? Ma'am, I didn't understand that. Haan how ji? This ma'am, I didn't understand that how this experiment is like. Look. देखो आप इमेजिन करो कि दिस इज अ कार्डबोर्ड पीस, आपने ऐसे हॉरिजॉन्टल रखा है, राइट right? अब इसमें से सर्कुलर वायर निकाल दीजिए. आप होल कर सकते हो ना, होल करके सर्कल, एक और होल करके ऐसे वो निकाल दीजिए. इसमें से हाफ पार्ट ऊपर होना चाहिए, हाफ पार्ट नीचे होना चाहिए. अंडरस्टूड? ओके मैम. है ना, अब आप उसके साथ सेल लगा दीजिए, करंट पास कर दो. अब उस वायर में से करंट पास करना स्टार्ट हो गया. आपने कार्डबोर्ड के ऊपर आयरन पाउडर रखा हुआ था, अब आप कार्डबोर्ड को थोड़ा सा टैप करोगे, जेंटली टैप करोगे उसको, तो आप देखोगे कि आयरन पाउडर अपने आप ऐसे सर्कल्स में अलाइन हो जाएगा. आयरन पाउडर की अपने आप लाइंस बन जाएगी, ऐसा पैटर्न बन जाएगा. गॉट इट बिसमजोत? ओके. यस ऋषित. मैम मैंने कहना था, मैंने लेट नहीं ज्वाइन की थी, मेरा डिस्कनेक्ट हो गया था, मैंने फिर से ज्वाइन की थी. क्या मैम? मैंने कहना था कि मैंने लेट नहीं ज्वाइन की थी और मेरा बीच में मैम क्लास से डिस्कनेक्ट हो गया था, इसलिए की थी. इन बिटवीन रिलेटेड क्वेश्चन पूछा करो. ठीक है, अभी मैं वेट कर रही हूँ मैम. ये तो क्लियर है. ठीक है, अगर कोई डाउट है तो वो पूछिए. अभी वो बात हो चुकी है, खत्म. चलिए, सो ऑल द थ्री फील्ड्स आर क्लियर टू यू स्टूडेंट्स? ऑलराइट, नेक्स्ट है इसके बाद, इफ वी आर हैविंग अ चार्ज, सपोज कैन यू गिव एन एग्जांपल ऑफ चार्ज पार्टिकल? कैन यू गिव एन एग्जांपल ऑफ चार्ज्ड पार्टिकल? कोई आपके माइंड में आ रहा है कोई चार्ज पार्टिकल आपको पता हो? इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन चार्ज पार्टिकल है ना, इट इज हैविंग नेगेटिव चार्ज. प्रोटोन, प्रोटोन इज ऑल्सो चार्ज पार्टिकल. तो सपोज कर लो ऐसा कोई चार्ज पार्टिकल है, अल्फा पार्टिकल है, प्रोटोन है, ठीक है, या इलेक्ट्रॉन है. व्हेन इट पासेस थ्रू अ रीजन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड व्हाट हैपेंस? व्हाट विल हैपन? इसके ऊपर एक फोर्स लगेगा. सो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर दैट फोर्स? लेट अस स्टडी नाउ. राइट, सो गिव द हेडिंग मैग्नेटिक लॉरेंट्ज फोर्स. मैग्नेटिक लॉरेंट्ज फोर्स. सो व्हेन अ चार्ज्ड पार्टिकल,
moves through a region of magnetic field, it experiences a magnetic force. That force is called magnetic Lorentz force. तो उसके ऊपर जो force act करता है उसको हम कहते हैं magnetic Lorentz force. So write down, when a charged particle moves through a region of magnetic field. So what are the essentials? एक तो चार्ज पार्टिकल शुड बी चार्ज है उसका q. हम न्यूट्रॉन नहीं ले सकते, न्यूट्रॉन इज न्यूट्रल. तो पार्टिकल मस्ट बी चार्ज, इधर पॉजिटिवली चार्ज और नेगेटिवली चार्ज. सेकेंड कंडीशन इज इट मस्ट बी मूविंग, उसकी कुछ वेलोसिटी होनी चाहिए. इफ इट इज एट रेस्ट तब हम इसकी बात नहीं कर सकते. थर्ड थिंग इज मैग्नेटिक फील्ड मस्ट बी प्रेजेंट. सो दीज आर थ्री एसेंशियल्स. मैग्नेटिक फील्ड मस्ट बी प्रेजेंट. तो लिखिए, व्हेन अ चार्ज पार्टिकल मूव्स थ्रू अ रीजन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, व्हेन अ चार्ज्ड पार्टिकल मूव्स थ्रू अ रीजन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, इट एक्सपीरियंसेस अ फोर्स. It experiences a force which is called magnetic Lorentz force. It experiences a force which is called magnetic Lorentz force. So this is about the definition. ठीक है, अब जो पार्टिकल है वो किसी एंगल पे मूव करेगा ना. जरूरी तो नहीं है कि मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल जा रहा हो, एंटी पैरेलल जा रहा हो, किसी एंगल पे जा रहा हो. ठीक है, so this is our charged particle moving with velocity v. Suppose it is making an angle theta with magnetic field. Then a force will act on it. Its formula is given by qvb sin theta. The formula of magnetic Lorentz force acting on the charged particle will be given by qvb sin theta. तो ये होगा फोर्स. सो लर्न दिस फॉर्मूला, एफ इज इक्वल टू क्यू वी बी साइन थीटा, वेयर व्हाट इज थीटा? थीटा इज द एंगल बिटवीन वेलोसिटी एंड मैग्नेटिक फील्ड. वेलोसिटी ऑफ चार्ज पार्टिकल एंड मैग्नेटिक फील्ड के बीच में एंगल बन रहा है थीटा. माइंड इट. ओके, सो यू विल बी एबल टू लर्न द फॉर्मूला, एफ इज इक्वल टू क्यू वी बी साइन थीटा, where q is charge, v is velocity, b is magnetic field, theta is angle between v and b, and f is the magnetic Lorentz force acting on it. Now what are the cases? First case, if theta is 0 degree, what does it mean? That means, suppose this is the direction of magnetic field, that means charged particle is also moving in that direction. Velocity in the direction made. So that means it is moving parallel to the magnetic field. So if theta is 0 degree, that means charge moves parallel to magnetic field. That means charge is moving parallel to the magnetic field. So put theta equal to 0 degree in the formula. F is equal to qvb sine 0. What is sine 0? कौन बताएगा साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है? नाइन्थ में आपने एक टेबल किया था ना, सम पीपल हैव कर्ली ब्राउन हेयर टू ब्रश प्रॉपरली, है ना, थ्रू प्रॉपर ब्रशिंग ऐसे था. या फिर पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले, याद है ना आपको? ये तो चलो हो गया था उसका फॉर्मूला. हमने इसकी वैल्यूज की बात करनी है. मैंने आपको एक टेबल बताया था 9th क्लास में, साइन कॉस टेन, 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree, 90 degree. 1 इसकी वैल्यू है 0, तो ये तो आपका आ गया साइन 0 0. 1/2, 1/√2, ठीक है, उसके बाद √3/2 और 1. अब रिवर्स कर दो,
वन रूट थ्री बाय टू ये सेम है, वन बाय टू जीरो, टेन में इन दोनों का डिवाइड कर दो, ये देखो टेन है परपेंडिकुलर ओवर बेस, जीरो ओवर वन जीरो, वन ओवर ये आ जाएगा वन ओवर रूट थ्री, ये आ जाएगा वन रूट थ्री, ये आ जाएगा नॉट डिफाइंड, ठीक है। तो साइन जीरो क्या होता है, जीरो, तो इसका मतलब इन दिस केस फोर्स एक्टिंग विल बी जीरो। सो इफ द चार्ज पार्टिकल इज मूविंग पैरेलल टू द मैग्नेटिक फील्ड नो लॉरेंट फोर्स विल बी एक्टिंग ऑन इट, इट विल कीप ऑन मूविंग इन द सेम प्रीवियस डायरेक्शन एज इफ नो मैग्नेटिक फील्ड वर प्रेजेंट। तो पहला केस कंप्लीट कर लीजिए, देन वी विल कंटिन्यू फर्दर। इज दैट ओके स्टूडेंट्स, कोई डाउट, एनी डाउट टू यू, ये लिख लीजिए। सो इट विल नॉट एक्सपीरियंस एनी फोर्स बिकॉज साइन जीरो इज जीरो। इज दैट ओके, चलिए।